फ्रेंड्स, आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो है जेब्रॉनिक्स का 2X7 प्लस का ऑडियो टेस्ट। इस वीडियो में हम आपको प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देंगे और ऑडियो टेस्ट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। इसके अंदर एमआरपी इंक्लूड होगा, एमआरपी के बारे में बताएंगे, ऑडियो टेस्ट के बारे में बताएंगे और प्लस इसको हम अनबॉक्स करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। तो चलिए अभी आपको मैं दिखाता हूँ। चलिए। चलिए फ्रेंड, इस प्रोडक्ट की अभी हम अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप जानते हैं कि पोर्टेबल स्पीकर है और इसकी अगर मैं एमआरपी की बात करूं तो इसका एमआरपी है 12,999 रुपये इसका एमआरपी है। और इसमें अगर मेमोरी सपोर्ट की बात करें तो 32 GB तक सपोर्ट करता है। ब्लूटूथ ये सपोर्ट करता है। दैट्स में अगर अपने मोबाइल फ़ोन से आप कनेक्ट करना चाहें, आप मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं, पेन ड्राइव लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इजी टू कैरी है और ये किसी को आप गिफ्ट भी कर सकते हैं। जैसे दिवाली आ रही है, किसी का बर्थडे की गिफ्ट है, उस पर बर्थडे के टाइम भी आप गिफ्ट कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको पार्टी करनी है, इवन आजकल देखा गया जैसे पार्क वगैरह में लोग जाते हैं, योगा करते हैं, योगा क्लासेस होती हैं, वहाँ पे भी माइक यूज़ होता है और आप अपनी पार्टी का अनुरूप इसको यूज़ कर सकते हैं। इट्स अप टू यू, आपको इसको कैसे यूज़ करना है। और अगर आपको ये प्रोडक्ट बाय करना हो तो बेस्ट डील के लिए tulipsmile.com जा सकते हैं, नहीं तो जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा वहाँ से भी जाके इसको परचेज कर सकते हैं। 1 साल की वारंटी के साथ आता है और बाकी इसमें रिकॉर्डिंग का फंक्शन है। और आप ये देखिएगा, रिकॉर्डिंग का फंक्शन भी है। आप चाहे फीचर्स यहाँ पे पॉज करके पढ़ सकते हैं। LED डिस्प्ले है। बाकी ओवरऑल इसमें 6.5 इंची के फुल रेंज के 2 ड्राइवर हैं। आपको इसमें एक वायरलेस माइक मिलता है। स्पेसिफिकेशन आप चाहो तो यहाँ से भी आप देख सकते हो और पैकेज कंटेंट में भी आपको मैं दिखाई दूंगा क्या क्या मिलता है। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। एक आपको यूज़र मैनुअल मिलता है, एक आपको ये वायरलेस माइक मिलता है। अगर हम एसेसरीज की बात करें तो इस अनुसार आपको एसेसरीज मिलते हैं। इसको मैं साइड कर देता हूँ। बाकी ये आपका वेट में थोड़ा भारी है बिकॉज क्वालिटी, जेब्रॉनिक्स क्वालिटी में काफ़ी ध्यान रखता है। चलिए अभी मैं इसको ओपन करता हूँ, फिर आपके लिए मैं इसके लिए ऑडियो टेस्ट स्टार्ट करता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए इसको भी अनबॉक्स कर लिया है। बाकी एसेसरी से मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या मिलता है। ये देखिए फ्रेंड, इस प्रकार का एक आपको वायरलेस माइक आता है। इसका मैं आपको वो दिखा देता हूँ। फ्रीक्वेंसी 261.8 मेगाहर्ट्ज है। ये देखिएगा, मैं ध्यान से दिखाता हूँ, 261.8 मेगाहर्ट्ज है। ये सेल आपको अलग से डालने पड़ते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आपको इस प्रकार का एक रिमोट कंट्रोल मिलता है जैसे कि आप देख रहे हैं। और बाकी ये ऑप्शन जैसे आप देख रहे हैं, रिकॉर्ड का हो गया, रिकॉर्ड प्ले का हो गया। आप रिकॉर्डिंग करना चाहें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट आपको पेन ड्राइव डालनी पड़ेगी। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और जो भी रिकॉर्डिंग आप करते हैं ना, विदाउट ट्रैक आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो नॉर्मल जैसे माइक से बोलते हैं ना, विदाउट कोई म्यूजिक चलाए बैकग्राउंड में, वो रिकॉर्ड होता है। इस प्रकार की केबल मिलती है। ये आपको चार्जिंग केबल मिलती है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, कभी भी जैसे अगर आप पोर्टेबल स्पीकर लेते हो, फर्स्ट ऑफ ऑल उसको पहले फुली चार्ज करना, फिर ही इसको यूज़ करना। इस प्रकार का एक माइक होल्डर मिलता है। मैं दिखाता हूँ कहाँ लगता है। इस यहाँ पे ये लगता है, ये देखिएगा। इसको ऐसे किया और सिंपली आप यहाँ पे कर सकते हो। तो अब माइक की टेंशन नहीं है। एक तो सबसे बढ़िया बात क्या है, माइक की कोई टेंशन नहीं है और चीज़ शानदार है। और यहाँ पे अगर आप पोर्ट देखेंगे ना, यहाँ पे अपना मोबाइल फ़ोन तक रख सकते हैं। और ये देखिए, ये वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज के लिए है, ये माइक के लिए हो गया। जैसे कि आप देख रहे हैं, आप एडिशनल माइक यहाँ पे लगा सकते हैं। ऑक्सिन का ऑप्शन ये रहा। ये आपका पावर ऑन ऑफ का बटन है। ये आपका इको एडजस्टमेंट के लिए है, ट्रेबल, बेस। ये आपका लाइट ऑन ऑफ का, अभी देख रहे हैं ना, यहाँ पे जो ड्राइवर है वो 6.5 इंची के हैं और काफ़ी प्यारा लगता है जब लाइट चलती है। मैं लाइट ऑन करता हूँ, पहले पावर ऑन करते हैं। ये देखिए, यहाँ से पावर ऑन करेंगे, ये पावर ऑन हो गया। यहाँ से अभी आप देख रहे हैं लाइट ग्लो नहीं कर रहा, तो यहाँ पे लाइट के लिए ये अब देखिए
कितना अद्भुत लगता है, कितना प्यारा लगता है। आप खुद अज्यूम कर सकते हो कि अगर आपके पास होगा तो आप कितना इंजॉय कर सकते हैं। बाकी इसको आप यूज कर सकते हैं। ये देखिए ये काफी प्यारा है। इको एडजस्टमेंट यहाँ से करनी पड़ेगी आपको, बस थोड़ा सा आप इको एडजस्ट कर लीजिएगा। चीज कितनी शानदार है और आवाज देखो क्रिस्प एंड क्लियर है। मैं जैसे माइक यूज कर रहा हूँ, आप कीर्तन में यूज कर सकते हो, बर्थडे पार्टी में यूज कर सकते हो, किसी को गिफ्ट कर सकते हो, या आपके इट्स अप टू यू, आपको कैसे इसको यूज करना है। बहुत बढ़िया स्पीकर है। और बाकी यहाँ पे मोड बटन दिखा देते हैं आपको। ये देखिएगा, ये मोड बटन है। ये देखिए जैसे ब्लूटूथ का आ गया, इसमें अलग अलग ऑप्शन आते हैं। ये देखिए एफएम दिखा रहा है, अब ऑक्स हो गया, यहाँ पे ब्लूटूथ। और ये फ्रेंड ये देखिए ये इक्वलाइजर के ऑप्शन है, ये देख रहे हैं आप, वैल्यू चेंज होती है। ये सोने पे सुहागा है, ये प्लस पॉइंट है इसका, सबसे अच्छा लगा मेरे को ये पॉइंट। और मेन बात क्या है, यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, और यहाँ पे यहाँ मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, यहाँ पे अपने पेन ड्राइव लगा सकते हो। तो अभी एक काम करते हैं, एक ऑडियो प्ले करते हैं, फिर देखते हैं कि कैसा है कैसा नहीं। वैसे चीज़ तो ऑलरेडी मैंने अच्छी लगी है मेरे को, बट आपके लिए मैं एक ऑडियो ट्रैक प्ले करता हूँ। चलिए फ्रेंड, अभी हम इसका ऑडियो ट्रैक प्ले करते हैं। ओवरऑल तो बेस हो गया, ट्रेवल हो गया, काफ़ी इफेक्टिव है, काफ़ी मज़ेदार है। तो चलिए एक ऑडियो टेस्ट स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बताने की चेष्टा करूंगा। और इसकी बॉडी ऐसे प्लास्टिक में बट अच्छी क्वालिटी की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिएगा, चीज़ काफ़ी अच्छी है। फ्रेंड एक बात बताना चाहूंगा, जैसे मैंने आपके लिए ऑडियो ट्रैक किया, एक तो फुल वॉल्यूम में आवाज़ इसकी फट नहीं रही। नंबर 1, आवाज़ इसकी क्रिस्प एंड क्लियर है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं पार्टी के टाइम पे। बाकी आपके ऊपर है कि आपको इसको कैसे यूज़ करना है। बाकी इसकी जो बॉडी की बात करें, बिल्ड क्वालिटी की बात करें, ओवरऑल मेरे को चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। वैसे भी देखा जाए नेशनल ब्रांड है और एक क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, तो इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। बाकी इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये ट्रेवल और बेस आपको अपने अनुसार इसको एडजस्ट करना होगा। ये तो इको के लिए हो गया, ये आपको अपने अनुसार एडजस्ट करना पड़ेगा। और बाकी चीज़ अच्छी लगी, 1 साल की वारंटी के साथ है। अगर हो सके तो आप हमारी वेबसाइट को मौका जरूर दीजिएगा, tulipsmile.com भारतीय वेबसाइट है। भारतीय तो भारतीय को एक अपना आप जरूर मौका दीजिएगा। टैक्स पेड बिल के साथ मिलेगा। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो भी हम आपको सामान देते हैं टैक्स पेड बिल के साथ देते हैं, नंबर 1। प्लस प्रोडक्ट का जो सीरियल नंबर होता है वो बिल पे जरूर मेंशन करते हैं। कल को अगर वारंटी क्लेम करना हो या कुछ भी सपोर्ट चाहिए तो सीरियल नंबर होना आवश्यक होता है, देखा गया आमतौर पे। तो आपको दिक्कत ना है, हम पहले ही सीरियल नंबर इसमें डाल के चलेंगे। 1 साल की वारंटी मिलेगी। बाकी चीज़ अच्छी है। तो मेरा जो पर्पस था आपको जानकारी देना वो पूरा हो चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है वो डेफिनेटली आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ नाइस डे। थैंक यू।